अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस घर में कुरान की तिलावत नहीं होती वहाँ मुर्दे रहते हैं, कब्रस्तान की तरह। तिलावतें करो, कुरान पाक को उठाओ, सारे बच्चों के हाथ में दो, औरतों के हाथ में दो, कुरान पाक का मामूल बना लो। और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आप देखना, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, कुरान जब तिलावत होता है तो अचानक आसमान से फरिश्ते उतरते हैं। और फिर हुजूर ने फरमाया, फजर की नमाज के लिए आप आते हैं, फजर की नमाज के लिए हुक्म हुआ था कि मुंह अच्छी तरह से साफ करके मस्जिद में आओ। सही है, मुंह के अंदर बदबू ना आए, अच्छी तरह से इसको साफ करके आओ। वजह क्या है? हुजूर फरमाते हैं, जैसी